iPhone 17 Pro एंड Pro Max के बारे में। और ये जो iPhone 17 Pro लाइनअप है ना, दिस विल बी अ गेम चेंजर। बताता हूँ क्या क्या नए नए फीचर्स मिलने वाले हैं, व्हाट एग्जैक्टली एप्पल इज डूइंग इन दिस प्रो लाइनअप। काफी एक्साइटिंग स्टफ है, बहुत मजा आने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी। चलिए शुरू करते हैं। तो ये सबसे पहले तो देखो, अभी ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, बहुत जल्दी लॉन्च होने वाले हैं। लुक्स लाइक 9th of September इज द डेट जब एप्पल अपने नए आईफोन्स को अनवील करेगा, इंक्लूडिंग दीज न्यू प्रो मॉडल्स। कलर्स भी आप देख सकते हो, नया वाला कैसा होने वाला है, थोड़ा सा एक शेड ऑफ ब्लू एंड ऑफ कोर्स दिस ऑल न्यू